क्या आपने कभी सोचा है कि वेनम या फिर सारे के सारे सिम्बायोट्स साउंड और हीट से इतना डरते क्यों हैं? इतने पावरफुल होने के बाद भी इन सब की एक बहुत ही ऑब्वियस कमजोरी है। तो इसका रीजन है सिम्बायोट्स की ओरिजिन पे, जो कि ऑल ब्लैक नाम की सोर्ड से हुआ है, जो कि हमें थोर लव एंड थंडर में गोर के पास देखने को मिली थी, जिसे नल ने क्रिएट किया था। नल को सिम्बायोट्स का गॉड भी कहा जाता है। ऑल ब्लैक सोर्ड को हीट और हैमर का यूज करके फोर्ज किया गया था। इतने हजार सालों बाद सिम्बायोट्स के अंदर ये वीकनेस रह गई, क्योंकि ये बेसिकली एब्सोल्यूट डार्कनेस के क्रिएचर थे, जहाँ कोई साउंड और लाइट नहीं होती। इसलिए हीट एंड साउंड इनके लिए लीथल साबित होती है।